हो हेलो बच्चों, देखो यहाँ पर जेसीबी गाड़ी जा रही है। ये बकेट उठा लिया है और इधर से जा रही है। देखो देखो इधर से जा रही है, जेसीबी गाड़ी जा रही है। इधर ये डंपर गाड़ी है, लाल डंपर गाड़ी। और इसका देखो बड़ा बड़ा चक्का है, आगे तरफ जा रहा है। देखो आगे तरफ जा रहा है। देखो देखो इसके हिल गया है डाला हिल गया है। और देखो यहाँ पर टेम्पू गाड़ी, तो यहाँ पर ट्रक के ऊपर टेम्पू लटक चुका है। टेम्पू तो जा रहा है टूक टूक करके। और इधर से देखो, इधर टेम्पू लग गया है टेम्पू। और देखते हैं किधर से जा रहा है डंपर। ये ट्रक ने इसको पीछे से, डंपर गाड़ी ने पीछे से इसको ढकेल दिया। लो ये चक्का मार जीप गाड़ी भी है। जीप गाड़ी भी पीछे से धक्का मार दिया इसको। ये टूटा हुआ जेसीबी गाड़ी भी इधर से आ गई है। देखो बच्चों, और इधर से उधर, इधर से उधर जा रही है।